क्या प्राइसेस है, कितने चार्जेस और क्या डिस्टेंस रहता है डायरेक्टली भैया से। भैया जी आप प्लीज़ बताइए। हेलो भैया, मेरा नाम चंद्रमोहन तड़ियाल है और हमारे पास है क्लब हाउस टू लक्ष्मी झूला, रिवर राफ्टिंग, और शिवपुरी टू लक्ष्मी झूला, मैरिन ड्राइव टू लक्ष्मी झूला, कौड़ियाला टू लक्ष्मी झूला। तो इनका सबका ये यहाँ पर जो रहता है डिस्टेंस दे रखा है 9 किलोमीटर का है, 15 किलोमीटर है, 24 किलोमीटर है, 36 36 मीटर है। उसके प्राइसेस यही रहेंगे। इनके प्राइजेस ये रहेंगे। इसमें प्लस इंक्लूड इनमें ये इंक्लूड नहीं है, ये अलग से प्रति व्यक्ति पर्ची है।